चाहे कोई राजा हो या रंग हो, सभी को एक बराबर देखते हैं। और ऐसे अनुभवी जब सक्षम अधिकारी हमारे जब बीच में होते हैं तो कहीं न कहीं किसानों का उत्साह वर्धन होता है। तो हमें जहाँ तक ज्ञात है, किसानों की समस्याएं बढ़ाने से बहुत कम रह गई है। जो अभी कुछ समय पूर्व, जो साल भर पहले या 6 महीने पहले जो किसानों की समस्या सबसे ज्यादा थाने स्तर से बहुत ज्यादा 10% या 15% रह गई। ऐसा है कि नहीं है?